हेलो दोस्तों, आज आए हैं आपके लिए महत्वपूर्ण जड़ी बूटी के बारे में बताने के लिए। आप इस पेड़ को देख रहे होंगे कि ये पेड़ काय का है। ये पेड़ है भाइयों बबूल का। इसकी छाल को ऐसी काट कर ऐसे निकालने से और ऐसे सेवन करने से कैसी भी सूखी गीली खांसी हो या कुकर खांसी हो, इसको चबा चबा कर खाने से उसको 2-3 दिन में आराम लग जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।